सके दियो। और नालायक आज उस गरीबड़ी के बेटा की कलाई पकड़ के सुरची ने जमीन पर पटक दिया। बहना आज माताओं ध्यान रखना, भगवत प्रेमियों मारती रही पीटती रही धौरव को, बोली तेरी औकात जो तू सिंहासन पर बैठने आया। अरे भिखारी की औलाद, कल्पना राज सिंहासन की कर रहा, चल यहां से पीठ फेर, तेरी हिम्मत कैसे पड़ गई। जमीन पर पटक देती, उठा लेती, फिर पटक देती। धौरव के ओठों में दांत चुभ गया, लहूलुहान हो गया चेहरा, अपने पिता की ओर देख रहा है। बेटा के मेरा बाप कुछ ना कुछ मौसी से कहेगा, लेकिन राजा उत्तान पात धर्म अन्याय के खिलाफ एक भी शब्द नहीं बोला। कोई राजा ने प्रतिक्रिया नहीं रखी, क्योंकि वो औरत का गुलाम बन चुका था। बोलना चाहिए था, ऐ सुरची तेरे लिए सौत का बेटा है, लेकिन मेरे लिए जितना बेटा तेरा प्यारा उत्तम, उतना ही प्रिय सुनीति का बेटा है। लेकिन वो ये शब्द नहीं बोल सका, अधर्म अन्याय के खिलाफ एक भी शब्द नहीं निकाला जुबान से, क्योंकि वो औरत का गुलाम बन चुका था। और एक बात और कहेंगे भगवत प्रेमियों, जो स्त्री का गुलाम होता है, शूरवीर मौत को एक बार गले लगाता है, औरत का गुलाम दिन में जाने कितनी बार मरता है, मरता है फिर जिंदा होता, फिर मरता फिर जिंदा होता है। ध्यान रखना है? वैसे बताया गया है स्त्री के गुलाम को 5 पंचों में बैठने का अधिकारी भी नहीं बताया। ध्यान रखना। सुखदेव जी ने कहा राजन, राजा ने एक भी शब्द नहीं बोला। ध्रुव बोले मौसी क्षमा करना, मेरी भूल हो गई, मौसी कभी नहीं आऊंगा, मौसी कभी नहीं आऊंगा, मैं जा रहा हूँ, कभी लौट करके नहीं आऊंगा तुम्हारे दरबार में, कभी भी दरबार में कदम रखूंगा नहीं, मौसी मुझे क्षमा करना, मेरी गलती हो गई मौसी, जो मैं आया क्षमा करना मौसी। मुड़ मुड़ के देखता हुआ जा रहा है। माताओं आज चलते चलते अपने मैया के पास ध्रुव जी पहुंचे, सिसकते जा रहे हैं, हिचकी भरते जा रहे हैं, मुंह से लहू बह रहा है, ओठों में दांत चुभ गया, लहूलुहान हो गया सारा चेहरा। मैया काग उड़ाए रही थी हाथ में बांस लेकर के, जो बेटा की चीत्कार, बेटा की रोने की आवाज कानों में पड़ी, हाथ से बांस छूट गया, भागती हुई आई, ध्रुव को गोद में उठाया, कहा मेरे लाल किसने पीटा तुझे, बता तो सही मेरे लाल, जौ की रोटी खा खा करके मैंने तुझे पाला, और हत्यारे और निर्दयी किसने पीटा मेरे बेटा को। अगर कोई गलती हो गई थी, उससे कोई नुकसान कर दिया था मेरे बेटा ने, तो मैं मजदूरी करके उसके नुकसान की भरपाई कर देती, लेकिन मेरे बेटा को कलेजे के टुकड़े को किसने पीटा। ध्रुव कहने लगे माँ मुझे पीटने वाला कोई और नहीं है, अपना है, अपना। माताओं जवाब दिया ध्रुव ने, सुन माँ क्षमा करना माँ, मैं तुम्हें बता के नहीं गया था, आज मैं भैया उत्तम के साथ में पिता के राज दरबार में खेलने के लिए गया, मेरे पिता ने वो प्यार दिया। माँ आज मैंने पूरे जीवन में जब से मेरा जन्म हुआ 5 वर्ष की अवस्था हो गई, पहली बार पिता का प्यार पाया,
लेकिन मौसी नागिन बन गई। क्या हुआ बेटा, बोल तो सही। ध्रुव रोए के बोले माँ सुनो। बबुला ने मोए उठाई गोद में ठारो। मैया सुन मम्मी, बबुला ने मोए उठाई गोद में ठारो। मौसी ने पकड़ी माए तकेला मारो। माँ दुख इस बात का नहीं है, दुख तो इस बात का है मेरी माता बिना बके कलेजे छोड़ेगी। मौसी को दुख मोई नाए। मैया मौसी को दुख मोई नाए। बबुला ने मुखौ से बोले मौसी को दुख मोई नाए। रोई रोई गई ध्रुव महाराज मात सौतेली ने मारो। रोई रोई गई ध्रुव महाराज मात सौतेली ने मारो। अरे काटो साले धर्म लिया तो मोदे में साले सोत गावा बदरिया को सालत रे निकलत करता हाल बेहाल। मात पिता को बिटिया साल में के निकल डोले से नार। दुश्मन खटखट सीमा पे जागन करे मरोड़ा मार। भक्तों वेदन को प्रमाण सोत को बेटा दुखियार। भक्तों वेदन को प्रमाण सोत को बेटा दुखियार। बेटा दुखियारो सोत को लौला दुखियारो। भैया वेदन को प्रमाण सोत को बेटा दुखियारो। जो माताओं ध्यान देना। ध्रुव ने कहा मौसी ने पीटा, दुख इस बात का नहीं मुझे सौतेली माँ ने पीटा। दुख तो यह बात को है मैया मेरे बबुला ने कछु ना है कही मौसी से। अगर वो एक शब्द बोल देते तो मेरी छाती में मेरे हृदय में तसल्ली है जाती, मेरे छाती शीतल है जाती कि चलो मौसी ने पीटो। बाबुल ने मौसी को फटकार लगाई, लेकिन मेरे पिताजी देखते रहे, कुछ कहा नहीं। माँ क्यों नहीं कहा? सोई मैया के मुंह से एक शब्द निकल गए, वो तेरे पिता है ही नहीं इसलिए कुछ नहीं कहा। मैया ने गुस्सा में बोल दिया।